شکریہ ہمارے سورینام کے ہر ایک جنتا، ہمارے ویب سائٹ کے تمام لوگوں کو میرا پیار پہنچے. سب سے پہلے میں آج ان لوگوں کو مبارکباد دینے جا رہا ہوں جن لوگوں کا جنم دن ہے آج، اور ویسے تو جو فیصلہ کیے ہیں کہ اب ان کا بیوہ سنسکار ہونا چاہیے، آج بیوہ سنسکار بھی ہونے کو جا رہے ہیں، انہیں میں مبارکباد یہاں سے دے رہا ہوں. سننے والا کل اکثر کا شروعات ہوا ہے، یہ کاکا ایف بیئرس ہال میں ہوا ہے، اور جیسا آپ لوگ جانتے ہیں دا فرسٹ لیڈی انگریڈ بوتس والڈرنگ اینڈ دا منسٹر فان سوشال زاکن اینڈ فالسرس فیسٹنگ کرسٹی پولک اس بیئرس کا ادگھاٹن کی ہے. اس سال 50 بدریفن بھاگ لے رہی ہیں جو سورینام سے بو وون اینڈ ہیش ہوت ویرلت میں ہیں، تو یہ سب جنتا جانے کے ضرور جا کر کے دیکھیں گے. اور بدریف جو اس میں بھاگ لیتے ہیں، ہاکرنگ بانگ، انٹرفاسٹ، بیم، گرین ڈاٹ، یہ سب انفارمیشن دیتے ہیں جنتا کو کہ یہ سمسیا کیا ہے. تو 50 بدریفن اس وقت وون اینڈ ہیش دیش پر حصہ لیا ہے. سورینام کی جنتا، ہمارے دیش کے بزرگ لوگ جو سست اختیار کے ہو چکے ہیں، وہ کچھ دنوں سے انتظار کرتے تھے کہ ان لوگوں کا آوفی بڑھے گا. آپ جانتے ہیں جو سست اختیار کے ہو چکے ہیں ان کو آوفی ملتا ہے 525 ایس آر ڈی. سب لوگ یہی بات سوچ رہے تھے کہ اب سی اس مہینہ سے صرف 105 تک بھی پیسہ لوگ کو ملے گا. کتنے خوشحالی میں بھیا انتظار کر رہا تھا. یہ خاص کر کے بڑھوا بڑھیا کی بات ہم کر رہے ہیں، یا ان لوگوں کو جو سست اختیار کے اور جو لوگوں کو آوفی ملتا ہے. لیکن ابھی تک لوگ 5 تک پا رہے ہیں، صرف 5 تک نہیں ملا. وہاں کے ڈائریکٹر جو ہے انوشکا گوپال رائے، ان کا کہنا ہے کہ جنتا کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب سرکار یہ فیصلہ کرے گا کہ آوفی بڑھے گا، تو یہ آپ اخبار کے ذریعے، سرکار کے ریڈیو اور ٹیلیویژن دوارا یہ سنیسا آپ تک پہنچائی جائے گی کہ آپ کو 525 نہیں بلکہ اور پیسہ ملے گا. لیکن اب بھی یہ بات اتنا دور تک نہ ہے. پیارے پیارے لوگ، سورینام کی جنتا، ایک بڑی دکھ والا خبر ہمارے سامنے اخبار نے ذکر کی ہے، اور مجھے بہت دکھ ہوا یہ بات پڑھ کر کے. اگر آج ہم اخبار پڑھ رہے ہیں تو اچھا نہ لگے ہے، کیونکہ یہ بات ایسے ہے کہ یہ دو نیف کے بارے میں بات چل جا رہا ہے. یہ مالانگ ویخ کے رہنے والے ہیں، ایک لڑکا جس کا عمر 17 سال کا ہے، اور نہیں ایک لڑکا 17 سال کا اور ایک 11 سال کے لڑکا. 11 سال کے ایک لڑکا منیش سانچیت، یہ لڑکا اب کی مرتیو ہو گیا، کیونکہ یہ 17 سال کے جو لڑکا ہے وین وکس کھلوار کرتے ہوئے، کچھ دلگی کرتے ہوئے اس میں سے گولی نکلا اور سانچیت کے کریجے پر جا کر کے یہ رکا ہے، برس طریق کے بات ہے، اور یہ لڑکا کی مرتی ہو گئی ہے. یہ افسوس کے بات ہے، یہ 17 سال کے لڑکا جان بوجھ کر کے وین بیکس نہیں چلایا ہے. یہ دونوں آپس میں کھیل رہے تھے، اور کھیلتے کھیلتے یہ سیکھ رہے تھے کیسے وین بیکس کو جاگنا چاہیے، چلانا چاہیے، اور یہ غلط سے اس میں سے گولی نکلا. اور منیش سانچی جو 11 سال کے لڑکا، ان کے کلیجے پر جا کر کے لگا، اور وہ لڑکا وہیں پر وہی سمے وہی پر ان کا موت ہو گیا ہے. یہ بڑا دکھ کے بات ہے بھیا، بڑا افسوس کے بات ہے. ایک نوجوان لڑکا 11 سال کے، ابھی کیا دیکھے بیچارہ دنیا، یہ دنیا چھوڑ دیا. راپال کا ڈائریکٹری پرسنیل پریوار سنچت کو شوک سوہانی بھوٹی پرکٹ کر رہے ہیں، شوک سنویدنا پرستت کرتے ہیں. ہم لوگ کو دکھ ہے اس بات سے کہ ایک نوجوان لڑکا، ابھی ایک لڑکا جو سکول جاتا ہے، ابھی دنیا کیا دیکھے تھے بیچارہ، اب یہ دنیا چھوڑ کر کے چلا گیا. میں ان کی ماتا پتا، ان کی پورا پریوار کو شوک سنویدنا پرستت کرتے ہیں.
लोग जब दो प्राणी में बातचीत न ठीक से हो गए है, झगड़ा फसाद हो गए है, तो अलग हो जाना चाहिए ना, अलग होना चाहिए, अपना अपना रास्ता पकड़ लेना चाहिए। अगर न पटे है दुई में है, जो झगड़ा हुए है, तो ये कारण भी है कि कभी कभी लोग जलन के कारण से, यालुसी बोले है तो होलांस में, तो ये जलन के कारण से मर्द औरत में मारपीट हुआ करते हैं। जनरल एम के बारे में हम जिक्र कर रही हैं, जो शुक्रवार 27 जुलाई को अपने फ्रेंडेन को ऐसा पिटाई पीटी से, ऐसा मार मारी से कि जैसे माइक टाइसन मारी सा अपने संघतिया के घूसा से मारी से। अब बेचारी फ्लोर हम बताएगा तो से ऐसा घूसा मार दे इसे, फेस फेस लाख जैसे लोग बोलते हैं, ये तो खाली बॉक्सर लोग मारते हैं है? और बड़े बड़े पहलवान लोग घूसा मारे थे, तो ये गलौंडा मार दे इसे जरल, बस इनका फ्रिंजन फ्लोर बेहोश हो गई है। लेकिन चिल्लाई रे दफे, और कुछ लोग ने सुनी, वह दौड़ कर जब गया है, उनको जब खून मुंह से निकलता है, नाक से खून, मुंह से सगरो खून एकदम से है? इन्हें एम्बुलेंस के जरिए स्पोर्ट को पहुंचाई गई है, और वहां पर अब इनका देखभाल होती है, और बॉक्सर एम जैरो को सिपाही लिफोनो को ले जा करके बंद करी सब जेल में। तो अच्छा भैया, हम आगे में कुछ और कहेंगे, एक बात और सुन लो कि सरमक्का के सिपाही बहुत से बहादुरी करी से भैया, हम बताएगा वहां के सिपाही को कोई तार मार दिया कि एक फलाने ड्रेस बेच रहा है, बस सिपाही पहुंच गया मिस खुश व्यक्त की बात है, वहां पहुंचा तो वहां पर क्या देखे है, हश यामी गाजा सब मिला करके 100 ग्राम, बस जितने लोग वहां पर था सबके सिपाही गिरफ्तार कर लिया है और ये जा करके बंद की है। अब छोड़ियो थोड़े भैया, ये लोग यहां पर गांजा पिया पिया करके नौजवान लड़का लड़कियों को ऐसा उधम मचाते हैं, अरे नाच गाना कहीं डांसिंग है तब वहां पर पूछिए लड़कियों से, हमसे काहे पूछत हो हाश और यामी के बारे में, ऐसा खिंचाई खींचत है ये लोग, ऐसा खिंचाई खींचत है कि खींचत खींचत इन लोग के सांस बंद हो जाते हैं। लेकिन भैया अभी हम और कुछ कहेंगे बाद में, अखबार तो सब बात लिख दिया है, और अब हम आप लोग को बताना चाहूंगा कि स्टूडियो में आया हुआ है हमारा एक बहुत बड़ा कलाकार है सूरीनाम का, क्योंकि जो लोग इतनी मर्तबा स्टेज पर जा करके और प्रोग्राम कर सकते हैं करते हैं, वो कलाकार है, और ऐसा कलाकार बहुत कम है सूरीनाम में, क्योंकि हिंदुस्तान में भी बड़े बड़े कलाकार जैसे दिलीप कुमार, अशोक कुमार, ये सब पहले स्टेज आर्टिस्ट थे, पहले फिल्म नहीं बनता था, स्टेज पर काम होता, जैसे कि राष्ट्रपुर का पिता, ये सब स्टेज आर्टिस्ट था, तो धीरे धीरे फिल्म बने लगा तो ये लोग ने एक्टर होने लगा, लेकिन उससे पहले ये लोग कलाकार थे, जबरदस्त कलाकार। सूरीनाम के जबरदस्त कलाकार जो अभी तक बहुत से नाम यहां से लेकर के दूसरे देश तक बहुत से नाम कमाया है, उनके बारे में अभी जिक्र करेंगे, और बहुत से नाटक को भी किया है। ये नाटक जो है ये फिल्म के तरह होता है, नाटक एक स्क्रिप्सी बना करके लोग और उसको फिल्म करते हैं, अगर नाटक जो लोग देखते हैं अगर उसको पर्दे पर लाना चाहते हैं तो फिल्म बना दीजिए तो देखो पर्दे पर, पीछे देवानंद है और आजकल के छोटे छोटे लंदन भी मोश लगा लगा करके एक्टर बन गए हैं, बाकी कोई बात ना, सन्नाम के बात हम करते हैं, और हम बात करने जा रहा हूं एक महान कलाकार सूरीनाम के बीच में, उसका नाम है प्रदीप दोधा, बहुत बहुत नामी कलाकार है सन्नाम के अंदर में, आज उनके साथ साथ दो कलाकारी भी मौजूद है, अब पता नहीं कि ये लोग तलवार चलाते हैं ये गदा चलाते हैं क्या, लेकिन अभी सुनेंगे प्रदीप से। स्वस्ति रघुबर सिंह,
और दूसरा है फौजिया पीरू। यानी फौजिया पीरू भी कुछ दिन पहले मोटी मोटी औरतें को खूब नचाई स्वदेश में, और कहती थी कि नाचना चाहिए क्योंकि जिनको पेट बड़का बड़का है उनको स्लांक होना चाहिए। प्रदीप दोधा, आपको मैं स्वागत करता स्टूडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद शबीर जी, बड़े भाई बहुत बहुत धन्यवाद, आपने आज फिर से हमारे लिए दरवाजा खोल दिए है। इतना बढ़िया से आप अल्फाम कर लो, हमारे पास वोर देना है शबनाए, आपको शुक्रिया अदा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जितना लोग ईसाई प्रोग्राम सुने हैं पॉपुलर न्यूज से शबीर विशाख जी का, हम तुम और वो सूरीनाम, देश की कोना कोना में इंटरनेट के जरिए लोग प्रोग्राम सुने हैं, और आज हम लोगों को फिर से अवसर दिए हैं दोस्तों भाई बहनों। बीते हुए नाटक हम यहाँ स्टूडियो में आए थे, और शबीर भाई इतना बढ़िया से इंटरव्यू कर लें, एट फॉर कॉ इतना जनता देखने, 6-7 खेल यहाँ से लेकर निकेरी तक हुआ, लोग कहीं ने दिख लिए, इतना खनिक कर रहे हैं। और शबीर भाई एक बात बोले रहा कि मेरे को सरकार को कुछ देना चाहिए, आपके कहने से झूठ बात नहीं, 1-2 हफ्ता भर मेरे को निमंत्रण मिला निस में, 105 तैयार हिंदुस्तान सीमी खराब सी, मेरे को वहाँ बहुत सम्मान मिला, मान सम्मान, उसके बाद ही कुछ लोग सेलेक्ट किया गया प्रेसिडेंट वहाँ काकाएफ में ना, वो आईने का क्या जी, जी, जी। तो वहां पर मेरे को प्रेसिडेंट के जरिए मिला, क्या बोलता उसको, सर्टिफिकेट, और फिर वो मिठाई मिला मेरे को सोने का। अच्छा, मैं बहुत खुश हुआ, तुरंत मैंने आपको याद किया, देखो इतना बढ़िया से आप बोलो और मिल गए। तो हम लोग यहाँ पर आए हैं, हमारा फिर से नया नाटक तैयार किया गया है, कुछ ना कुछ हम लोग करते हैं अपने हिंदुस्तानियों के लिए, सभी के लिए, उसमें से कुछ लोग शिक्षा लेते हैं और शिक्षा लेकर अपने जीवन में काम लाते हैं, तो ये बड़ा खुशियाली है। इस बार नाटक जो तैयार किया गया है, तो नाटक के नाम हम लोग रख दे रहे हैं, बिटवन करी कमाओ बिरमान करी हरताओ। तो ये दो ही ना, दो ही बिरमान के यमन हम लोग लावल जाए, कितना झगड़ा लड़ाई, लेकिन किस तरह से पेश आना चाहिए इंसानों को, मेलजोल कर रहना चाहिए ना। तीन बेटियां मेरी को होती हैं, वीरमान के दो बेटवन हैं, बिल्कुल ना पटे, हम धनवान उसमें होते हैं, पैसा है और वो लोग बेचारन गरीब है, तो बड़े बड़े बात मेरे को निकलता है, लेकिन अंतिम में जाकर पैसा भी काम में आवे हैं। हाँ, तो फौसिया बड़ा बेटी रहे हैं, वो तो बहुत पढ़ा लिखा रहे हैं, लेकिन ये दो बेटियां तनी लंदन के फरपन में पड़ जाए। ओके, हाँ, तो ये मैं ही चाहता नहीं, मेरे को बंदूक उठाना पड़ता है, हाँ, तो ये सभी है उसमें, और हम लोग ऐसे ऐसे नाटक ले ली, नाच है उसमें जैसे फिल्म, जैसे आप बोल रहे हो कि फिल्म की तरह, बिल्कुल नाच है उसमें, शो भी एगो लौंडवा देवे है, बढ़िया गई है, बढ़िया नाटक हम लोग सीधी कर गए हैं, और जनता के जरूर से स्मार्ट वाला नाटक रहेगा। अच्छा, इसमें स्वास्थ्य के रोल क्या है? स्वास्थ्य फौसिया हमारा बड़का बिटिया, त्वेद बिटिया ये है, और एक और बिटिया है। अच्छा, बिटिया के रोल खेले। ये लोग के कारोबार क्या है? ये लोग को पड़ोसी के लोग ना फीस फास कर रहे कि? जी हाँ, अब देखिए फौसिया उसमें बहुत अच्छा राय लोग देवे है कि जगो सवेरे, न तो सिर्फ सवेरे की, सभी को ट्रेनिंग करना चाहिए, ओपनिंग करना चाहिए, स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है, ट्रेनिंग करना चाहिए, देह के लिए बहुत अच्छा, तंदुरुस्ती के लिए, और लंदन पढ़ल लिखल ना रहे हैं और बड़ा मुइलक करे हैं, फीस फास करे हैं, आय के अंदर पहुंच जाए ये लोग लगे और मुइलक करे हैं, ये वो करता है। तो बड़ा बेटी और ये स्वास्थ्य हमारा दूसरा बेटी। हाँ जी, तो कौन बिटिया करे आपसी पहले सुनो जाए, पहले हम सुचिर बड़कवा की, बड़ा समझदारी, खूब पढ़ा लिखा बोलो। जी हाँ, लुस्तराज अस्सलाम वालेकुम एंड गुडनाफंद, इक बेन फौसिया पीरू। अस एर्स्ट विल्ड इक सबीर इसाक जी बदांगत फॉर द आउटनोडिगिंग। सबीर इसाक जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, एंड भाई प्रदीप जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी मदद के साथ मैं इस नाटक में शामिल हुई हूँ, एंड या ik heb deelgenomen verband met die toneel van onder leiding van Pardeep Doda, Perfection Events Presents, en natuk ke naam hai Bitwan Kare Kamal aur Birman Kare Hartao. In natuk mein hum shamil bhi baati,
En Barkabitia Batin, ik ben geschoold. Arm is een keer begeleid, Kirila. Hij zegt dat hij niet in Londen kan parfumeren. Hij zegt dat hij niet in de stad kan. Hij zegt dat hij niet in de stad kan. Weet je? Hij zegt dat hij naar school gaat, naar de school gaat, naar de school gaat, naar de school gaat. En we hebben een barkwa bij de baan. En we hebben een paar lichten die we hebben. Dat is een mooi baan. Dat is een reactie. Dat is een barkwa bij de baan. En we hebben een londen gaat. Pis, pis, karis, dat kan ik wel. Links, rechts, links, rechts. Dan gaan we door de jail op een baan. We gaan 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 door de अच्छा तो ये सब चीज यानी कि एक नया नाटक है ये सब नया नाटक आप लोग कल दिखाएंगे कहां पर जी हां कहां पर एंटोनी नेस्टी स्पॉट हॉल में ओके इन लोग 5 बजे से रहेगा 5 बजे सब कोई आ सके हैं बहुत बढ़िया प्रोग्राम करियोका का प्रोग्राम रहेगा श्री नाम देश के अच्छे-अच्छे गाने वाले केनत रामबादी उसमें और गाने वाले लड़की लड़का सभी लोग के तो 5 बजे से सब कोई आ सके अंदर और तब तक करियोका का प्रोग्राम चलेगा 7 बजे से प्रसिस नाटक हम लोग स्टार्ट करेंगे 2 घंटा की नाटक है इस दहल 1 घंटा उसके बाद पॉज देंगे और फिर तो इधर हेल्प 1 घंटा ओके और स्वास्थ्य क्या करती है इसमें आप बताइए स्वास्थ्य आप क्या करते अच्छा लोंडवा से कुछ बोली से तो काबुल है अब थोड़ा दिन बात करूं पर फर्लिफ्ट हो जाएगा अच्छा हां बताइए बताइए Goedenavond alle luisteraars. Ik ben Swastira Gubashi en ik vervul er in mijn toneelstuk heet ik Wisha. En ik raak verliefd op mijn buurjongen. Ook haar naam heet Robert. और हमार बाप ना एंस होवे रॉबर्ट के रिलेशन से हमार हमार बहिन भी ना मांगे है मतलब हम एक बोली लकी प्यार के आगे कुछ बलांगा रेखना है लेंथ खवेख रास क्लियर स्कूलिंग उस सब एक को चीज ना एक मार्क करे हमरे खात खाली लीव द एक मार्क करे है और ये सब चीज हमार बाप ना मांगे सुने अरे बढ़िया के लिए बोली ला कि दसवा हालात खराब है हमार वजह से अमेरिका में तो ब्याह करेंगे अब बिटिया वाले की प्यार अंधा है आप लिव दिस ब्लेंड लिव दिस ब्लेंड लेकिन उसका नतीजा क्या होवे क्या बाद में फिर बाप राजी हो जा है हां बाद में हमारे बाप वाले राजी होवे अमदात जब हम जाएला अमेरिका तो अमेरिका में हमारे रिलेशन को बहुत सक्सेसफुल ना रहे है वहां मिस चल जा अच्छा अच्छा एंड कम फिर लौट के आईला सुरीनाम में और रॉबर्ट से ब्याह हमार होवे है अच्छा अच्छा तो ठीक तो बात है अच्छा बताओ कि ये इतना जो प्रोग्राम चल रहा है टिकट कहां बिक रहा है कि टिकट कितना वगैरह वगैरह उसके बारे में बताओ टिकट कदम फाइव कुंदु दखसर दें ये फोर फेयर कोप में कल से देर तक सदी पोर्ट के पास रहेगा राम से एंड फिलियाल एंड सतीश म्यूजिक सेंटर फिलियाल कल दिन में 12 बजे से पोर्ट के पास से लॉकेट लॉकेट के पास आप लोग टिकट खरीद सकते हैं अच्छा और कुछ नाच भी है पौजिया कुछ नाच चलेगा पूरे दिन पर जी हां सभी रिसाक जी इट गात वेल एन बीच लुइक वर्डन नेचुरली इट इज इट्स दैट ik met die zusters van mij ook natuurlijk gaan een beetje optreden ze moeten bewegen want ik heb naar Jenny wat John eigenlijk meeste mensen eigenlijk goed kan bewegen krijgen weet je daarom dan zijn hier eigenlijk bij elkaar en dan is het betiaben कि मनी की इंसान की gezondheid कितना belangrijk ba snapte dus daarover gaat het eigenlijk meer maar het is een hele leuke mooie natuk ओके ओके और तो ठीक है तो हम सोचे भाई प्रदीप और कुछ बता दे इस नाटक के बारे में जी हां आखिरी में हम सब कोई के मांगला एक दोख करे जितना सब लोग फोरा जितना फका सिखाओ उसी समय सुरीनाम में सब कोई टूट कर आवे सुरीनाम देश की जनता टूट कर आवे लड़कन के लेकर के आवे ना कुछ ज्ञान उसमें से हासिल करें और देखे सब कोई के छोटा से लेकर बड़का तक सब कोई के नाटक खूब अच्छा लगे तो कल हम चाहे ला सब कोई आवे और ये नाटक जरूर से नेस्टी स्पॉट हॉल में जरूर से देखें सब कोई के यहां से हम एक नौ दख करेगा अच्छा अब स्वास्थ्य कुछ कहेंगे आखिरी में Ik nodig iedereen uit om te komen kijken naar onze natuk. Het zit vol actiedrama. En je gaat ook zien hoe emoties worden geuit. Waarbij je je liefde niet kan krijgen. En hoe moet ik het uitleggen? Je krijgt gewoon tranen als je ziet hoe ik dan op den duur zo verdrietig ben als kind. En dat daarmee heeft mijn vader op den duur ook heel veel medelijden. En mijn zus ook. Die dan nog in Suriname is. Oké.
तो ये था स्वास्थ्य इनके भी आप देख सकते हैं कैसे कौन पोशाक पहन के आप लोग जाते हैं लॉन्ग कॉर्ट शर्ट अच्छा लेकिन ईसाई के जमाना से चले भाई जी ये एक बात ना सुने बोले जमाना नवा है तो ही मॉडल से चले okay. आपके पहनावा से जैसे क्लीनिंग सब कोई खूब बढ़िया पौधों पे देखिए फर्निशिंग साउंड सब अच्छा अच्छा आखिर में फौजिया कुछ बोल रही है Ja, luisteraars, ik wil jullie allemaal bemoedigen om langs te lopen naar Anthony Nesty Sporthal. En tijd is 5:00 PM, moet u al daar zijn. Hem lunt jor torsen, ze hebben geen minke na te taken gooi. Terwijl je dan niet zegt, hem kan bij je taak liet. Maar je hebt een naad, zegt hij, maar we pisharmala naast bij je, is je het nou? सब नाच होएगा सबेरी साग जी जे जे आएगा मिल के हम लोग नाचक होएगा संगे मिल मिल के तनी से जाने तक कमर हिलावे के ई सब जाने तो पिछवरे वाला नाच पिछवरा सब नाच करबे हम अर्थात हेल लेग से सबेरी साग जी एंड ik had ook een uitzondering als u even hier kijkt weg naar zee ik ben wense aila sabiri saag ji ik had een vergadering die kant op de weg naar zee is een crematiezaal, Awarahi. Bent u bekend daar niet? Bolle. Dus dames, zowel heren, ik heb daar aanstaande donderdag, 2 augustus, heb ik een sportschool geopend daar, voor alle dames van weg naar zee. En ze kunnen deelnemen vanaf 2 augustus 2018. Mijn contactnummer is 3x8 7793 अच्छा ये था मैं आप लोगों को धन्यवाद दे रहा हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि सूरीनाम की जनता ये छुट्टी के समय भी आप लोग जो नाटक देखियो क्योंकि नाटक देखने से आप लोग के कुछ सबक हासिल होता है इसलिए एक बोझ खाप है आप लोगों के लिए खास करके हमारे हिंदुस्तानी भाई बहनों आप लोग गलत काम करते रहते हैं देश के अंदर में हमेशा गलत काम प्यार के जहां लड़का लड़की के मोहब्बत के बाद चले तो माए बाप शुरू करे कटली ताना और बंदूक लेके दौड़े ये सब चीज शुरू शुरू में है लेकिन बाद में यानी सब बात समझौता के रूप में होता है और समझौता के रूप में जब हो जाते हैं तो सब लोग शांति रूप में जिंदगी बसर कर सकते हैं इसीलिए इस नाटक में एक ऐसा सबक है हर एक माँ बाप के लिए जिनका बेटियां और बेटा मनमानी किया करते हैं देश के अंदर में और बाप माई से गुस्सा जाते हैं लेकिन एक दफे ये नाटक आप देखेंगे तो आपको ये रास्ता दिखाएगा कि हाँ ई तरीका से लड़का लड़कियों को समझौता करने से हम लोग को शांति मिल सकता है तो आप लोग जइयो नाटक देखियो भैया बहुत मंगाना है जइयो वहां बैठियो और वहां पर भोजन के लिए तरह तरह की चीज है अगर चुक्कर मारे मधु पियो पियो के खूब पियो खाइयो वहां पर और नाटक देखियो और मजा लिए तो हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे अच्छा बहुत शुक्रिया श्रीमान रघुबर सिंह हम बात करने जा रहा हूँ स्टैनली रघुबर सिंह के बारे में एक रूम है वो क्या कह रहा है रघुबर सिंह कहते हैं द फोर सीटर फॉर दिस पार्लियामेंट इज स्लेक्टर दैन फोर सीटर ओल स्लेक्टर दैन शो मोहार्जो रघुबर सिंह बोले आज के जो फोर सीटर में बैठे हैं नेशनल असेंबली में ये इतना स्लेक्ट है ये और क्या और ये फोर सीटर पौष मोहार्जो से स्लेक्ट है ये रघुबर सिंह ने ये संदेशा जनता को दिया है अब देखो कि इसके बारे में वो क्या करना चाहते हैं प्यारे प्यारे लोग हमारे सूरीनाम के तमाम जनता भाई बहनों आप लोग को पता है कि एक बोट के बारे में हम जिक्र करने जा रहा हूं फिशर्स बोट के बारे में फिशर्स बोट में करीबन 1,000 लीटर तेल मौजूद था यह फिशर्स बोट कल फोर्ट न्यू एम्स्टरडम को मैंने रिफील में इस बोट में आग लग गया क्योंकि तेल था करीबन 1,000 लीटर 1,000 लीटर तेल एक बोट में जब आग लगल है लकड़ी का बोट है फिशर्स बोट ये बोट जल करके भस्म हो गया है
दो लोग ज्यादा घायल हुए हैं, उनको जितना जल्दी हो सका लोग उठा करके मेरे सड़क के पोगी वहां पहुंचाया है देखभाल करने के लिए। ये रीबा में ये आगे लगा है और बोट जर करके राख हो गया है। दर्जन लीटर ब्रांच स्टॉफ उसमें था और खास सिलेंडर 8 लिप्स। ये भाई बहनों खास सिलेंडर शायद लोग बचा लिया होगा, लेकिन वो बड़का बोट जर करके खत्म हो गया है। Alton Pindas brandt weer voorlichter zegt aan de krant dat boot is afgebrand. Boot is afgebrand. De leden bemiddelingsraad, der zaal zie je ook op Paisan Himilahe. Leden van de bemiddelingsraad voor geheel Suriname. Januari 2017 zei in ook jane ki jo vergoeding erna chahiye. Vergoeding ke matlab hai ki ye log jo leden hai, तो ये लोग को पैसा मिलना चाहिए ना, लेकिन 1.5 साल से ये लोग को पैसा न मिल रहा है। तो इसीलिए ये लोग बड़ी इस बात से तकलीफ है इन लोगों को कि मिनिस्टर इन लोगों को संदेशा तो हाथ नहीं देता है। हारोल्ड रुसलांत लेट फ्रॉम द बमिजनेसराट बमिजनेस लीड फ्रॉम बमिजनेसराट इन लोग को अंदर हाफ ईयर के पैसा मिलना चाहिए। और रुसलांत कहते हैं कि न फिनांशियल फरखुदिंग और फरहोखी के बारे में बात करो, हम लोग को पुराना पैसा हम लोग को होना चाहिए। सुरीनाम से दो औरतें और फ्रांस गुयाना से एक मर्द ये पहुंचा पैसा लेकर के जमैका में। सुरीनाम से फ्रॉन एक औरत के नाम है क्लोडिया सी 30 साल के है, एक के नाम है इंग्रिड आ एनजद कियार। ये दोनों औरतें पहुंचा जमैका में। अब जमैका से ये लोग हवाई जहाज में बैठना चाह रहे थे क्योंकि ये लोग का सफर गयाना की तरफ रहा, लेकिन इन लोग के पास रहा $93,000। ये $93,000 इन दोनों को बताना चाहिए था कि पैसा कहां से कमाए ले हैं, कौन धंधा कर ले हैं। डर तक यार क्लोडिया ए नजर की यार इंग्रिड इन लोग के पास $93,000 एक फ्रांसमान के साथ कहां कमाए लो पैसा, कैसे पैसा इन लोग के पास। तो समझ जाओ ये सब पैसा बसलाख में ले लिया गया है और अब इन औरतों पर मुकदमा चलेगा। एक 3 साल के बच्ची बीफे के बात है, द्री यार किंच बीफे को वानिका में ये बच्ची डाम पर एक 7 साल के लौंडा के साथ खेल रही थी। एक सेस यार यमन ये दोनों सड़क पर खेल रहे थे। एक 17 साल के लौंडा अब वहां से गुजरते हैं, वहां से चल के जाता है। बस इस बच्ची के गटई में जो केटी रहा हाउस कैटिंग ट्विटर के बस खींच लिया, खट से टूटा और लेकर के भाग गया है। आजकल देखो कितना चोर कितना हराम खोर देशवा में पैदा हो गई ना, और देखो कितना नुकसानी है देश के अंदर में, कितना नुकसानी। प्यारे प्यारे लोग हमारे सुरीनाम के हर एक जनता, देखो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं। ये बात है ऐसे कि इस वक्त एक बुढ़वा आदमी बुढ़वा कैसे कहिए बुढ़वा सेफलन सस्त यारख मान एक 67 साल का आदमी 5 साल के संत गोमा उन्हें भेज दिया गया है। सेफलन सस्त यारख मान इन्हें 5 साल संत गोमा भेज दिया गया है और $10,000 भी इनको भरना पड़ेगा। अगर 10,000 नहीं भरेगा तो 6 महीना वो भी संत गोमा। लुफ्टहाफन सांदरेई पर इनके पास रहा 9.3 किलोग्राम कोकाइन इनके रैश कॉफर में 9.3 किलोग्राम। ये नौजवान को जा रहा था क्योंकि इनका विचार था कि जब औलाद में पैसा मिलता ये आदमी तो एक घर खरीदने वाला था। एक घर तो इतना उम्र के इंसान 67 साल और अभी तक सोच नहीं सका
कि इनका उम्र ज्यादा हो गया है, ये ग्रस्त को चीज से तनी दूर रहना चाहिए। 5 साल संत बोमा तब वहां पर इनका ठिकाना आएगा। ए भैया, प्यारे प्यारे लोग, सूरीनाम की जनता, यहां पर खबर है कि रोमारियो एम अलियास अल्कालीने कल ये रेक्टर के सामने खड़ा है। काहे के खड़ा है? क्योंकि हर एक इंसान जो चोरी चपाटी करता है, जो लोग चोरी करता है और गिरफ्तार होता है, तो वो रेक्टर के सामने उनको आना पड़ता है। ऐसा ही रोमारियो एम चोरी करने के बाद इनको गिरफ्तारी किया गया और इन्हें लाकर रेक्टर के सामने है। डिफ्टाल फन एन ऑटो, डिफ्टाल फन एन ऑटो, गाड़ी चोरी करी से। जब रेक्टर अल्कालीन रोमारियो एम सब बात सुन करके, ऑफिसी फरिश्तीसी जितने बात सब बात करने के बाद और सजा की जब मांग की, तो रेक्टर 12 महीना के सजा के हथौड़ी मार दिया। बस तब लेकर रोमारियो बैठ गए वही भैया कोर्ट में बैठ करके और लगा रोवे, चिल्ला चिल्ला करके रोने लगा। आंसू गिरे खरखर खरखर से, वाटरफॉल के आंसू ट्रानन में टाइटन तुंद रेक्टर है फॉर और देव। तो जब चोरी कर लो गाड़ी, सब चीज चोरी करते रहे हो तो नक तो है, ये बात पता चला कि एक रोज तू गिरफ्तार हो जाएंगे और उसके बाद तू क्या करेंगे। तो अब ये है सांतो बोमाने। प्यारे लोग, सूरीनाम की तमाम जनता, यहां पता चला है कि 2 आदमी सिपाही गिरफ्तार किया है। ये पुराना लोहा चोरी करके एक तरह से सरमक्का की बात है और ये लोग भागना चाह रहा था। यरिकाबा के पुलिस इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया है ट्रेन पर, यानी ये दोनों पुराना लोहा जो वहां पर रखा था ये लोग चोरी करना चाह रहा था। एक फ्रेट वाहन लेकर के पहुंचा ये सब लोहा लादने के लिए, लेकिन एक खनार को खबर मिला, वो पहुंचा और इन दोनों को सिपाही के हवाले कर दिया। सिपाही के जब आंखी में से आंसू गिरने लगा तो तैयार हो गया ये दोनों 15,000 डॉलर भरने के लिए, और 15,000 डॉलर भरने से इन दोनों को रिहाई कर दिया गया है। हमारे प्यारे प्यारे लोग, जनता, रोज आन रेडिंग होता है, रोज आन रेडिंग होता है। हम तो कितना बात बताएगा भैया, एक अंदाम जो ब्रोफिस के पीछे बैठी हुई थी ये भड़बड़ा करके गिर पड़ी है, गिर पड़ी से बप्पा इनका सर पर चोट लगा है, ये टेलीफोन रख के बात है। अब ब्रोफिस के पीछे बैठी हुई थी, अब न जाने खसक करके गिर गई से कैसे गिर पड़ा है ब्रोफिस पर से, लेकिन ज्यादा चोट लगा है, ज्यादा चोट लगा है। एक मार्टिन लूथर किंग वैक में एक ट्रांसफॉर्मर खुल गया है, पाल्प से लटकल है, अब गिरे तो तब गिरे, कल गिरे तो अभी गिरे, वो चीज हुआ लटकल भैया। अब देखो कि ये ट्रांसफॉर्मर कोई लगाने के गया फिर कि नहीं गया है। एक जबरदस्त लादे को का इन रोटरडम से हाफन के दुआ ने बसलाख भी लिया है 250 किलोग्राम। सूरीनाम की जनता, एक बात हम बोलने ले जा रहा हूं, जितना कोकाइन है सब एक्सपोर्ट होते यूरोपा की तरफ, सब कोकाइन यूरोपा की तरफ, या फ्रांकरेक या स्पाइन या बेल्जियम या होलैंड, क्योंकि खींचे वाला वही रहते हैं, यहां से सब जा है। सरदाम में जितना कोकाइन लोग लाते हैं इधर से उधर, वो लोग मौका बना करके जो खींचे वाला है जो इस्तेमाल में लाते हैं वो है परदेश रूपा में, तो वहीं पर ये जाता, 250 हो या कितना 50, ये सब वहीं पहुंचत है और सब नीदरलैंड में ये गांजा ये ड्रिक्स वगैरह वहीं लोग काम में लाते हैं। अब जब 250 किलो कोकाइन ये रात्रि को बीफे के रात्रि को, यानी
हाफन फॉर रोटरडाम बस लाख में लिया गया है, तो बताइए ये 250 जो है किलोग्राम किसके लिए है? अब वहां पर जो बकरा उकरा है भैया खींचिए खूब, नेपाई निपा करके बकैया खींच खींच करके खूब खींचिए भैया, वही तो मजा है, वही मजा है। एक बार एक दफे मैंने एक पियकर से एक खींचत रहा, हम बोले भैया तनी हमें बतनी समझा दे ई सब चीजवा खींचे से कौन चीज तू देखे। बोले भाई एक बार तो के हम बता दे रहा, तो जैसे हम आई प्रियंका चोपड़ा के बारे में कुछ सोची रहा, हम खींचे खूब ऐसे लगे कि हम प्रियंका चोपड़ा ऊपर में उड़ के जा रहे हैं, हम मुगो पकड़ ली हमने पकड़ ली से ऐसे लगत है। बोले ओ अच्छा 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 समझ गए समझ गए। तो प्यारे लोग ये सब चीज जो है कहावत है, तनी आप फुर्सत रहियो, मुसीबत में मत पड़ियो काका। भाइयों बहनों इंटरनेशनल डाक फंड टेकर, आप जाने कि इंटरनेशनल डाक फंड टेकर हर एक साल नई खरीदी को दुनिया भर में इसके बारे में मनाया जाता है। टेकर हम लोग के देश में हम लोग क्या कैसे क्या बोलते हैं, याखुआर हम लोग के देश में है, लेकिन मिना ही है उस पर गोली चलाने के लिए, मिना ही है, इसको पोसना चाहिए। और बस गरम घी लोग कहते हैं ना, इसीलिए ये टेकर जो है बाघ, पहले जमाना बहुत से बाघ दगान है देश के अंदर में, भारी भारी बाघ लोग दागते रहा मारते रहा ना, तो बाघ उग तो ये टेकर के बात है। हम लोग के देश में याखुआर आवे पुमा, पुमा लोग कहते हैं, लेकिन इस पर गोली चलाना मिना ही है। और आप तो जानते भी कुछ दिन पहले एक नौजवान लड़का को ऊपर ये हमला किया और उसको घायल भी किए और घायल की और उसका मौत भी हो गया, ये बड़ी दुख की बात रहा भैया ना। लेकिन सरनाम के सिपाही जब देखे कि बात तुम्हारे सामने तो गोली मार देगा, लेकिन एक बस्खरन दीर है और इसको लोग इस पर गोली नहीं चलाना चाहिए। प्यारे प्यारे लोग सब लोग आहिस्ता आहिस्ता समझ गए हैं कि रूम्सवेल गोल्ड माइंस सरनाम की सरकार को ब्लास्टिंग दिया है, ब्लास्टिंग मिलियन के हिसाब से, मिलियन के हिसाब से ब्लास्टिंग दिया है सेफ्टी यार के लिए। और ज्यादा इस वक्त सोना हम लोग के देश से निकलता है, इसलिए सब लोग और गोल्ड माइंस एनफी के तरफ से जगदनंदन सिंह भी हंसते रहती है क्योंकि ज्यादा सोना वहां पर अब निकलती है। और ये खुशी की बात है कि हमारा देश के सरकार के लिए भी, हमारे ब्लास्टिंग कास्ट के लिए भी फायदा है। रॉय मेई उतर गया है ब्लास्टिंग के डायरेक्टर की कुर्सी से, रॉय मेई कुछ दिन पहले इनको वहां बैठाया गया और अपना अंसलाह अब ले लिया है 25 जुलाई को, 25 जुलाई 2018 को ये खजोन थैचरी ने दिया है, ये अंसलाह ले लिया है। ये 17 साल पहले डायरेक्टर की कुर्सी बैठ चुका है, 25 साल फिर आगे चल करके अब ये काम पर नहीं जाना चाहते हैं, ये अंसलाह लिया और ये चला गया है। प्यारे प्यारे लोग सुरीनाम के तमाम जनता, हमारे देश के तमाम लोग, मैं आगे बढ़ते हुए और यहां पर हम क्या देख रहे हैं, वही बात हम देख रहे हैं जो अखबार के अंदर में जरूरी है लिखा है, तो और वो बात हम आप तक पहुंचाने के लिए जा रहा हूं। और ये कौन सा बात है, ये बात ये है कि जो अंडरवेस मिनिस्टेरी एंसलेफ शाउडन प्रहोक कर दिया है, माता और पिता लोग ये समस्या सुन करके बड़ी हैरान है, बोले काहे के प्रहोक कर रहे हैं, कौन कारण, कोई जरूरी काम रह तो बोलते हाँ ठीक है बा इसको फरहोक कर दिया और गरीब जनता ये पैसा भर नहीं पाएगा। एक मोटर गाड़ी बप्पा शुक्रवार के सवेरे सवेरे क्रोशेफा वाउडे स्ट्राट एंड खमीन लांसवेयर
ये गाड़ी उलट गया है चारों पहिया ऊपर में। ऑटोबस की इधर का एस और एक्वा भी गाड़ी के दोनों को चोट लगा ज्यादा। इन दोनों को स्पुत एसंद हेल्प को पहुंचाया गया है, उठा करके स्पुत एसंद हेल्प को पहुंचाई गई है। हमारे सूरीनाम की तमाम जनता, बड़ी गजब की बात है। Jürgen A. moeten zelfs straffen 3 jaar uitzitten. Hij wordt ervan verdacht 2 minderjarige kinderen seksueel te hebben misbruikt. De slachtoffers zijn 11 en 8 jaar oud. Beide slachtoffers zijn familie van de verdachte. Het meisje is 11 jaar en volgens verklaring van de verdachte heeft hij 4 keer vleeselijk gemeenschap gehad met zijn nichtje en 1 keer met zijn neefje van 8 jaar. अब तो ये नीव के बात है और लड़की के तो के अपन हवस उतारी से इस बच्ची के ऊपर और इस लोनवा को तो समझ जा कि Jürgen होमो भी है। लोग कहते हैं होमो है और इस लौंडा के बलात्कार की है तो ये शर्म लगे है बोल करके। बस करियो तो का करियो भाई बहनों। आप जानते हैं एक महान विद्वान इंसान सूरीनाम में है, जिसका जिसके बारे में मैं कुछ दिन पहले जिक्र किया था और उसका नाम है मिस्टर पी चांदी शाओ। एक एडवोकेट रहा और इन दिसंबर जैसे आप जानते हैं पार्लियामेंटारियर है जिस लेट फॉर द स्टार्ट फ्रॉम सूरीनाम मिस्टर पी चांदी शाओ वे एडवोकेट स्टार्ट लेट वोर्सिटर फॉर द एक्शनग्रुप एंड फ्रैक्शन लीडर पर दीसे पॉलिटिक पार्टी इन द स्टार्टन lid van de rekenkamer, lid van de raad van toezicht op de postparbank, leraar aan de rechtsschool en bekleder van verscheidene andere eervolle functies. Je hartaanval ze in Kamriki hoogij hem. Aap jane hem ki 30 december ki je jada bimaar hoogaya aap 31 ko इनका मृत्यु हो गई सिकहेश में। 23 नवंबर 1918 मिस्टर पी चांदी शाओ या चांदी शाओ हेंद्र स्कूल मिडिल स्कूल पढ़ने के बाद अपना बुक हाउस डिप्लोमा और उसके बाद में एडवोकेट का डिग्री हासिल की है। वर्क स्टडी इन 1945 वर्ड बक्रोन्ड मेट एन सक्सेसफुल एग्जाम एंड टूलाटिंग टू द बाली सभी वरिष्ठ सेना में काम करते हुए 1955 में ये नीदरलैंड को रवाना हुआ। वहां पर मेस्टर का डिग्री हासिल किए, मेस्टर इन द रेखटन। उसके बाद सूरीनाम में लौटे है मेस्टर पी चांदी शाओ। इन्हें पॉलिटिक यानी कि बड़ा हौसला रहा पॉलिटिक में भर्ती होने के लिए, तो इसलिए मेस्टर पी चांदी शाओ ये पहले फिर यहां पी में रहा, वहां पर दाल नहीं गला यानी अपना मान उनका मांग पूरी नहीं हो सका। डारम स्लोट है सिख आन बेद कोर्ट खरीदन दौर द अर्थ हरि हीरा सिंह अपखरिख्त आक्षिक रूप फन द फी हापी या आक्षिक रूप यहां पी के रहा ना? तो इसलिए ये दोनों बहुत दिनों तक काम किए। और जैसे आप जानते हैं बेद फरकी से फन नहीं करती द्रियन शस्त्र श्रीमान अर्थ हीरा सिंह और मिस्टर पी चांदी शाओ ये दोनों स्टार्ट में भर्ती हो गया। ये दोनों आक्षिक रूप का रहा। तो भाइयों हीरा सिंह उसके बाद में हीरा सिंह और चांदी शाओ एक में कुछ गड़बड़ हो गया, बस ये अलग अलग हो गया। यही तो मुसीबत हो जाते हैं जब पावर है ना, तो पावर आपको इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन पावर होते हुए ये लोग अलग हो गया है। इसलिए एनपीएस नहीं करती ड्रियन जैस्टर को चांदी शाओ कटास बहुत से की थोड़ा द्रिय शस्त्र न सीफर शस्त्र, लेकिन पेंगल जनी कती सीफर शस्त्र में चुनाव को जीता। तो मिस्टर पी चांदी शाओ या चांदी शाओ यानी पेंगल के साथ एक रखेरे बनाया। श्री जगन्नाथ लक्ष्मण इस बात से सहमत नहीं था। ये कोर्ट में वो चांदी शाओ और जगन्नाथ लक्ष्मण ये दोनों में ही चट्टानी होने लगा। और मिस्टर अभेंदनो ने कहा हे रुष्ट रुष्ट, और हम लोग बैठे हुए थे कोर्ट में, तो वहां पर चांदी शाओ ने कहा बोले चुन्नू लक्ष्मण को चुन्नू बोलत रहा चुन्नू चुन्नू आप तो भी पैनल के साथ काम कर लो है।
तो बोले हाँ वो अब खराब आदमी होकर साथ में जाइए, लेकिन चांदी शाह फिर भी जा करके और रखेरिंग बनाया पैनल के साथ, और बहुत से नामी इंसान था चांदी शाह, एक एडवोकेट रहा, पॉलिटिक लीडर रहा, यह आदमी बहुत चटपट में इनका मौत हो गया। चांदी शाह एक नामी इंसान था, अगर आज वो इंसान होता सूरीनाम में तो इतना बात हम आपसे कह सकते हैं चांदी शाह के होते हुए सरनाम में ये कोई ऐसा गड़बड़ी नहीं होता। खरिश्मा, ये आदमी के खरिश्मा था, इसे लोग कहते हैं जैसे अमेरिकानन के होता है, जैसे रूज़वेल्ट, चर्चिल, मैकार्थर, जॉन कैनेडी है, ऐसे ऐसे तो इसे खरिश्मा इस आदमी के था। आप तो जानते इनकी मृत्यु होने के बाद चांदी शाह एक रास्ता पर इसका नाम रख दिया गया, एक नामी इंसान। आज वो रास्ता के हम देखी तो के शर्म लगे है, बेसे पी चांदी शाह टूट टूट करके छितरा गया है। अगर सूरीनाम के सरकार, सूरीनाम के पॉलिटिसी चांदी शाह के बारे में, उनकी उनके बारे में, उनके पॉलिटिक के बारे में, उनके सिद्धांत के बारे में अगर ठीक से लोग पढ़ेंगे और इंफॉर्मेशन लेंगे, तो आज हम लोग को ये बात देखने में नहीं आता कि चांदी शाह जहां पर गाड़ी टूट टूट कर छितरा जाता है वहां पर कोई ध्यान नहीं रखते हैं। नहीं सकते चांदी शाह को मरम्मत करना चाहिए, चाहे रास्ता को बंद कर दो लेकिन रास्ता को बनाना चाहिए। उसके बाद में जो रास्ता जाते हैं क्रेमासी और ये दो रास्ता को हमारे देश जनता के लिए लोग बनाना चाहिए। अगर सरनाम के जनता अगर ये बात से सहमत नहीं है तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन चांदी शाह एक छोटा आदमी नहीं था, मैंने भी आपसे कहा एक एडवोकेट, नामी एडवोकेट मिनिस्टर रहा और एक पॉलिटिक लीडर। इनका भाषण जब ये शुरू कर दे तो लोग ने बैठ करके सुनते रहते थे। ये चांदी शाह एक अच्छा इंसान भी था, एक अच्छा इंसान, इनके बहुत दोस्त रहा, छोटा दोस्त बड़ा दोस्त, ये सबके साथ उठ बैठ रहा, इसीलिए हम लोग के साथ भी वैसा ही माफ कर रहा और बातचीत हम लोग के साथ किया करते थे, क्योंकि परिवार उमराव सिंह और ये चांदी शाह जहां तक पता ये परिवार है, और यहां परिवार उमराव सिंह के साथ हमेशा चांदी शाह से मुलाकात हुआ करते थे। ऊपर से कांतौन में हम काम कर रहे थे उस समय, और चांदी शाह वहां पर मुकदमा ले करके आते रहते थे, तो मैं हमेशा उनसे वहां बातचीत किया है। चांदी शाह एक नामी इंसान, एक भरोसादार इंसान, और आज उनके बारे में कम लोग जिक्र करते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि सूरीनाम के जनता नहीं से पेज चांदी शाह के बारे में जिक्र करे, नहीं से पेज चांदी शाह के बारे में इंफॉर्मेशन ले, नहीं से पेज चांदी शाह जो अपने जिंदगी में नामी इंसान हो करके पहले फेहा पे में, उसके बाद फेहा पे छोड़ करके अक्षय रूप गया हीरा सिंह के साथ, और ये तब तक रहा जब तक इनको हार्ट अटैक मिला और इनका मौत हो गया। हम लोग इस परिवार को श्रद्धांजलि भेज रहे हैं, श्रद्धांजलि नहीं से पे चांदी शाह को हम लोग दे रहे हैं। खरोतमान, स्टर्कमान, स्टार्समान, पॉलिटिकस, एडवोकेट, खरिश्मा जिसके रहा, हम लोग इस आदमी को श्रद्धांजलि पेश करते हैं, क्योंकि एक इंसान जिसका नाम था मिस्टर पेंग चांदी शाह, पर दुमन चांदी शाह इसका पूरा नाम था, एडवोकेट, स्टार्टलेट, फोर्सेटर फॉर एक्सी ग्रुप, फ्रैक्सीलेटर फॉर द्री पॉलिटिकल पार्टी इन द स्टाटन, लेट फॉर द रेकनकामर, लेट फॉर द रात फॉर टूसेख ऑफ द पोस्पार बैंक, leraar aan de rechtsschool en bekleder van verscheidene andere eervolle functies. Isilie, ham Sridhanjali pesh karte hain, meester Pardhuman Chandi Shao. Itihasik ka baat hai, koi sikhna hai, koi janna hai, to Chandi Shao ke baare mein sikhiye aur dekhiye, kyunki ek mahan insaan tha. Aur isilie, hamare desh mein jitna log politik ke kursi बैठ चुके हैं, कम से कम आप सच्चाई से शुरू करो,
जो इंसान सच्चाई से पॉलिटिक में नहीं उतरता है वो थोड़े दिन में बर्बाद हो जाता है। इसलिए हर एक इंसान जो सोचे कि अब हम पॉलिटिक पढ़ते या पॉलिटिक मैदान, तो तुम्हारा ईमान जो है बिकना नहीं चाहिए। जो इंसान अपना ईमान को बेच देते हैं वह इंसान पॉलिटिक लायक नहीं है। वो ऐसा गिराई गिरता है कि जब गिर जाता है तो कोई घूम करके उनके तरफ नजर नहीं रखता है। इसलिए आज जितने लोग ऊंचाई पर चला गया है वो सोचे थे भैया हम ऊंचाई पर चला गया है, लेकिन प्यारे प्यारे लोग ऐसे ना हो कि आप ऊंचाई से जब घूम करके आप नीचे देखेंगे तो तुम्हारा कोई तुम्हें सलाम करने के मौजूद नहीं रहेगा। इतना बात आप याद रखियो, क्यों आपके अंदर में अगर विश्वास और अगर आपके अंदर में सच्चाई है तो आप पॉलिटिक के कुर्सी बैठो। वादा करके जो पॉलिटिक्स आज जनता के काम नहीं की है वो 2020 तक जा वो अपने आप एस ब्लॉक की तरह गल जाएगा, क्योंकि इंसान उनसे नफरत करेगा। इंसान उनसे नफरत करेगा और नफरत करते हुए वो खुद अपना बागडोर थाम करके और वहां से भाग निकलेगा। ये बात कह करके मैं आप लोगों से इजाजत चाह रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया, फिर मुलाकात हो गई।